मरते दम तक ये 3 बातें किसी को मत बताना मेरे दोस्त। पहली बात, जब कोई पूछे भाई कितना कमाते हो तो सीधे साफ मत बोल देना, क्योंकि सामने वाला तेरे नोट नहीं गिन रहा, वो तो तौल रहा है कि तुझे कितनी इज्जत दूं। जितना बताएगा उतना ही तेरा भाव लगाएंगे। दूसरी बात, घर के झगड़े तकलीफें जो भी दर्द है वो अपने तक रख, न पड़ोसन को बता न मौसी के लड़के को। लोग सहारा नहीं देंगे, उल्टा मसाला लगाकर सबको सुनाएंगे। तीसरी बात, क्या खाता है, क्या पहनता है, कहाँ जाता है, ये सब भी खुद तक रख। आज के जमाने में लोग तारीफ कम करते हैं, जलन ज्यादा रखते हैं। और एक बात सुन मेरे भाई, मुझे एक भाई समझकर यार बना ले, जिंदगी में भीड़ से अलग बना दूंगा।